वो आज मैं आपके सामने एक ऐसी औषधि का उपयोग बताऊंगा जो आयुर्वेद जगत में बड़ी महत्वपूर्ण है। इस औषधि को आयुर्वेद में अडुषा, वासा आदि कई नामों से पुकारा जाता है। इसे खूब अच्छी तरह से पहचान लें। यह बहुत ही उपयोगी गुणकारी औषधि है। और खांसी कैसी भी हो, खांसी की तो दुश्मन है। इसके साथ में कुछ 2-3 दवाई और मिलानी पड़ती हैं, तब इससे जो दवाई तैयार होती है वह खांसी के लिए अमृत के समान है। खांसी बलगम की हो या सूखी हो या नई हो अथवा पुरानी हो, सभी के लिए उपयोगी है। आप लोग इसका औषधि का पंचांग लें। पंचांग का मतलब होता है पांचों अंग। और पंचांग लेने के पश्चात में इसकी बारीक बारीक कुट्टी काट लें। कुट्टी काटने के बाद में उस कुट्टी को माम जिस्ते में खोट लें। और खोटने के बाद में जब ये कुछ बारीक हो जाए, बहुत अधिक बारीक करने की आवश्यकता नहीं है, तो इसमें से आप एक पाव काफ़ी रहेगी, जो लुगदी इसकी तैयार हुई है कूटने के बाद में, उसे ले लें। इसके साथ ही इसमें अलग से बनफशा और लिसोड़ा तथा तुलसी के पत्ते कूटकर वो भी मिला लें। इसके पश्चात इसका जितना वजन बनता है, अर्थात ये समझिए 1 पाव इसका पंचांग की लुगदी हो गई, और उसमें 50 ग्राम लिसोड़ा डाल लीजिए और 20 ग्राम बनफशा काफ़ी रहेगा। अब इन सब दवाइयों का जितना वजन होता है उसका 4 गुना पानी रख दीजिए और मंदी आंच पर इसका क्वाथ अर्थात काढ़ा तैयार करिए। जब मंद अग्नि पर पचते पचते इस औषधि का क्वाथ काढ़ा चौथाई रह जाए, तब अग्नि से नीचे उतार लें और ठंडा होने पर हाथों से मसल लें। मसलने के पश्चात किसी बारीक कपड़े से छान लें। अब इस छने हुए क्वाथ को आप कई तरह से दवाई के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आप चीनी ले लीजिए और चीनी को अग्नि पर चढ़ाने से पहले एक कढ़ाई में डालकर उसमें इस क्वाथ को डाल दीजिए और मंदी मंदी अग्नि पर पकाइए। जब पकते पकते यह काढ़ा जो है इसका सारा जल कर समाप्त हो जाए और चीनी का शरबत मात्र रहे, तो उसे नीचे उतार कर कपड़े से दोबारा फिर छान लीजिए। इसकी चीनी की जो दवाई तैयार की जाती है, चीनी के बजाय हम इसके अंदर शहद मिला लें तो और भी अधिक गुणकारी हो जाता है। ये इसमें आप सारी सामग्री में जो क्वाथ तैयार किया गया है, इससे 2 गुना शहद मिला लीजिए और जब मंद अग्नि पर पकाते पकाते इसका सारा पानी काढ़े का जल जाए और शहद मात्र शेष रहे, तो इसे उतार कर कपड़े से छान लीजिए। बस ये दवाई तैयार है। इसकी मात्रा वो चीनी से तैयार किया हो या शहद से तैयार किया हो, बड़ों के लिए 2 चम्मच गर्म पानी में सुबह दोपहर शाम 3 बार दीजिए। बच्चों के लिए 10-12 साल की जिनकी आयु है, उनके लिए ये औषधि जो है, इससे जो हमने तैयार की है उसकी 1 चम्मच गर्म पानी में सुबह दोपहर शाम काफ़ी रहेगी। खांसी बलगमी हो या खुश्क हो, कैसे भी हो, गिनती के दिनों में उसे जड़ से समाप्त कर देगी और किसी प्रकार की कोई नहीं
किसी भी प्रकार की कोई हानि नहीं होगी। मेरे मित्रों, आपसे अनुरोध है, एक बार इसका उपयोग करके अवश्य देखें। आप इसे भूल नहीं पाएंगे, इतना उपयोगी ये दवाई पुरानी नई खांसी के लिए होती है। खांसी चाहे शुष्क भी है, चाहे बलगम वाली है, कोई भी खांसी है, किसी भी प्रकार की खांसी है, नई है, पुरानी है, सब में आराम करेगी, बच्चे को, बूढ़े को, जवान को। तो इसलिए आपसे अनुरोध है कि इस दवाई का उपयोग करें आवश्यकता पड़ने पर। और आपको ये कैसेट अच्छी लगे, दवाई उपयोगी लगे, तो इसे सब्सक्राइब कर देना। ओम नमस्ते।